الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم اجعلنا مباركا اينما كنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا أو كما قال الله تعالى في مقام آخر وأنذر عشيرتك الأقربين حق سچ دی کرنی گل یارو جھوٹا لفظ زبان چوں کڈنا نہیں یا
ਯਾਰੀ ਲਾਣੀ ਹੈ ਦਿਲੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਬੂਟਾ ਵੱਢਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜੋ ਮੰਗਣਾ ਏ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਾ ਏ ਜੋ ਮੰਗਣਾ ਏ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਾ ਏ ਪੱਲਾ ਗੈਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਰੁੱਸਦੀ ਏ ਭਾਵੇਂ ਰੁੱਸ ਜਾਵੇ ਦਰ ਰੱਬ ਕਰੀਮ ਦਾ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਤਾਰੀਫਾਤ ਕਿਬਰਿਆਈ ਬੜਾਈ ਤਨਹਾਈ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਅੱਲਾ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਵਾਸਤੇ ਖਾਸ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਨਬੀ ਰਹਿਮਤ ਰਹਿਮਤ ਦੁਆਲਮ ਆਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਹਬੀਬ ਕਿਬਰੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਗ੍ਰਾਮੀ ਤੇ ਜ਼ੀਵਕਾਰ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸਾਮਈਨ ਵ ਸਾਮਿਆਤ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਭਾਈਓ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਥੀਓ ਵਾਜਿਬੁਲ ਇਹਤਰਾਮ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ਾਤ ਮੁਕਰਮਾਤ ਪਰਦਾ ਨਸ਼ੀਂ ਰੂਹਾਨੀ ਇਸਲਾਮੀ ਮੌਰ ਬਹਿਨੋ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਲਤਜਾ ਹੈ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰੇ ਆਲਮ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਣਾ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਸੁਨਣਾ ਸੁਣਾਉਣਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਜੋ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸ਼ਰਅ ਸਦਰ ਫਰਮਾਏ ਮੈਨੂੰ ਹੱਕ ਸੱਚ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰੀਬ ਕਰੋ ਬੇਸ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬੜੀ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਜੁਮੇ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਵੈਸੇ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨੋ ਸੁਨਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਮਨਾਇਆ ਜੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਦੁਬਾਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨੇਕੀ ਵੀ ਦੁਗਨੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਰਾਦਰੇ ਮੁਹਤਰਮ ਕਾਰੀ ਨਸੀਰ ਉਸਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਹਾਫਿਜ਼ਾਹੁੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਡ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਵਾਸਤੇ ਅਹਬਾਬ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦਾ ਮੌਕਾ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਸ ਭਾਈ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾ ਇਸ ਨਏ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਜੋੜੇ ਨੂੰ ਹਾਸਦੀਨ ਦੇ ਹਸਦ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਸ਼ਰ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮਹਫੂਜ਼ ਰੱਖੇ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਅਸਲ ਨਸਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਹਜ਼ਰਾਤ ਨਬੀ ਬਾਕਰੀ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਉਸਵਾ ਹਸਨ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲਕਦ ਕਾਨ ਲਕੁਮ ਫੀ ਰਸੂਲਿਲਾਹ ਉਸਵਤੁਨ ਹਸਨਾ ਔਰ ਆਪ ਅਲੀ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸੀਰਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਹਿਲੂ ਰਹਿਨੁਮਾ ਉਸੂਲ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੀ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸੀਰਤ ਏ ਵ ਇੰਨਾ ਕਲਾ ਅਲਾ ਖੁਲਕ ਨਾਜ਼ੀਮ ਇਹ ਵੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਲਕਦ ਜਾ ਅਕੁਮ ਰਸੂਲੁਮ ਮਿਨ ਅਨਫੁਸਿਕੁਮ ਅਜ਼ੀਜ਼ੁਨ ਅਲੈਹਿ ਮਾ ਅਨਿਤੁਮ
ऐवी नबी पाक अली सलातु वसलाम दी सीरत है फबिमा रहमत मिनल्लाह लिंतलहुम वलो कुंत फज्जन गलीजल قلب لنفذو من حولك ऐवी नबी पाक दी सीरत है फला अल्लाह का बाकी उन नफ्स का अला आसारिहिम इल्लम युमिनू बेहादल हदीसी असफा माजी ऐशा सिद्दीका तजीबा ताहिरा रदी अल्लाह ताला अनहा दे कोलो नबी पाक दी सीरत दे बारे सवाल कीता गया। आप फरमादियां ने क्या कुरान नहीं पढ़दा? कहन लगे सहाबी रसूल कुरान ते पढ़ना। फरमादियां ने कुरान पढ़दा जा तेनू सारे दा सारा कुरान मुहम्मद पाक दी सीरत बयान करदा नजर आएगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुराने पाक मेरे पैगंबर दा किरदार आप दी सीरत बयान कर रहे। इस तरह हुण तक नबी पाक अली सलातु वसलाम दी सीरत मुकद्दसा ते तकरीबन 5000 किताबां लिखियां जा चुकियां ने ते हर मुसन्नफ ने किताब लिखण दे बाद लिखी है कि नबी पाक दी जिवें सीरत बयान करनी चाहिए सी मैं हक अदा कर सकिया नहीं। हजरात आप दी सीरत दे अंदर आप दी जिंदगी पाक दे अंदर नबी पाक अली सलातु वसलाम ने जो जो कीता उम्मत वास्ते नमूना और आइडियल बन गया। जिमें आप दा उठना बैठना लेटना सोना बेदार होना फजर जोहर असर मगरब इशा तहज्जुद इशराक नमाज जनाजा नमाज ईदैन पढ़ना मेरे तुहाडे वास्ते उसवे हसन है। इवें नबी पाक अली सलातु वसलाम दी दावत भी मेरे तुहाडे वास्ते उसवे हसन है। नबी पाक अली सलातु वसलाम ने इस मनसब नू बाखूबी नभाया और उम्मत तक पहुंचाया। नबी पाक अली सलातु वसलाम दा नाम है नामे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिदा माने सब तो ज्यादा तरीफा कीता गया सब तो ज्यादा तरीफ कीता गया। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर अगर कोई सब तो ज्यादा नाम लिखिया जाते पढ़िया जाते लिया जाते उन्हू मुहम्मद कहते ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक दे नाम आप दी सीरत बयान करते नजर आते ने। लेकिन आइए मैं अज दे इस अहम खुतबे जुमा के अंदर नबी पाक अली सलातु वसलाम की सीरत का एक अहम पहलू तुहाडे सामने रखना चाहना वा। अल्लाह ताला ने अपने कुराने पाक दे अंदर ऐलान फरमाया कुराने पाक समात फरमाना और अपना ईमान तादा करना। हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला ने नबी पाक अली सलातु वसलाम दे सीना पाक ने कुराने पाक नादल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने तबारक अल्लज़ी نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا फरमाया बाबरकत रब दी जात जिन्हें अपने बंदे ते फुरकान नाजल किया यानी कुरान नाजल किया नजीरा ताकि मेरा पैगंबर लोगों नू आगाह कर दे लोगों नू जहन्नम दे अजाबां तो डरा दे कबर दे अजाबां तो डरा दे मैदान माशर दियां सख्तियां तो आगाह कर दे। अल्लाह दे कुरान दा दूसरा मुकाम अल्लाह फरमांदे ने अय्युहल मुद्दसिर कुम फांजिर अल्लाह फरमांदे ने कंबल ओढ़ के सोण वाले मेरे पैगंबर उठो ना लोगों नू मेरे अजाबां तो डराओ जहन्नम दियां सख्तियां तो आगाह करो मैदान माशर दियां गौल नाकियां तो आगाह करो कबर दे अजाबां तो आगाह करो। अल्लाह दे कुरान दे कार मुकाम अल्लाह फरमांदे ने इन्ना अरसलनाका
شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا फरमाया सोने आसा तुहानू शागत बामानी गवाह बना करके भेजे आओ मुबशर खुशखबरियां सुनाण वाला बना के भेजे आओ नजीरा फरमाया सुने लोगों नू जहन्नम दे अजाबा तू आगा करो मैदान माशर दियां सख्तियां तू आगा करो कबर दियां वाशतां तू आगा करो अल्लाह दे कुरान दे कार मुकाम अल्लाह फरमांदे ने इन्ना अरसलनाका बिलहक बशीरं व नजीरा ऐते भी अल्लाह ताला ने मेरे पैगंबर सलातम सलाम दी सिफत दा तज़किरा फरमाया लोग हज़रात तवज्जो करना मैं बुखारी पाक तो बाद तक आगाज करन लगा वा किताब तफसीर हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला को बयान कर देने मेरे तुहाडे पीर मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो सलाम दे सीना पाक ते जदों कुरान पाक दी ऐ आया मुबारक नाज़िल होई ना वा अनज़िर अशीरतां कना करबीन सुने अपने करीबी रिश्तेदारां नूं रब दे अज़ाबां तों डराओ रब दे अज़ाबां तों आगाह करो मेरे पैगंबर सलातो सलाम ने अपने कबीले वालियां नूं मुखातब फरमाया ते की कहंदे ने माशरा कुरैश इस तरह अनपुसकुम अल्लाह उगनी अनकुम मिन अल्लाह शैयां नबी पाक ने अपने कबीले वालियां नूं मुखातब फरमाया कुरैशियां नूं मुखातब फरमाया ऐ मेरे खानदान दे लोगो ऐ मेरे कबीले दे लोगो ध्यान करो गल सुनो या माशरा कुरैश इस तरह अनफुसकुम अपने आप नूं जहन्नम दे अजाबां तों बचा लो अपने आप नूं मैदान माशर दियां सख्तियां तों बचा लो अपने आप नूं कबर दे अजाबां तों बचा लो ते याद रखे अजे मैं रब दा पैगंबर जरूर हाँ मैं रब दा रसूल जरूर हाँ मैं रब दी तरफ नबूवत दा ताज जरूर पहन करके आया लेकिन कबर दे मामले दे अंदर मैदान माशर दे मामले दे अंदर जहन्नम दे अजाबां दे मामले दे अंदर अल्लाह उगनी अनकुम मिन अल्लाह शैयां फरमाया मेरे कबीले वाले हो एक कबर जहन्नम ते मैदान माशर दियां सख्तियां दे मामले दे अंदर मैं तुहाडे कोई कम नहीं आ सकदा इस वास्ते अपने आप नूं कबर दे अजाबां तों बचा लो ध्यान करना तवज्जो करना नबी पाक ने सलातो सलाम ने बनी अब्दे मनाप नूं मुखातब कीता ऐ को गल कीती मेरे पैगंबर ने अपने चाचा अब्बास तों मुखातब कीता फरमाया या अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब ऐ मेरे चाचा जान तुसी मेरे वालदे ग्रामी दे भाई हो मेरे वास्ते तुसी बड़े काबिले तराम हो मेरे वास्ते तुसी बड़ी इज्जत वाले हो मेरे वास्ते तुसी बड़े तराम वाले हो लेकिन आखरत दे मामले दे अंदर अल्लाह दे अजाबां दे मामले दे अंदर ला उगनी अनका मिन अल्लाह शैया चाचा जी मैं तुहाडे किसे काम नहीं आ सकदा रहमत ने कायनात ने सलातो सलाम ने मजीद अपनी उम्मत दी रहनुमाई करन वास्ते अपनी फुफो जान नूं मुखातब फरमाया आप फरमांदे ने या सफिया तो आमत रसूल अल्लाह ऐ मेरी फुफो सफिया मेरी गल सुन लो मेरी तुसी फुफो जान जे मेरे वालदे ग्रामी दी भैण जे लेकिन ला उगनी अनकी मिन अल्लाह शैया
बुखारी पाक किताब व तफसीर अल्लाह दी कसम नबी पाक ने अकीदा समझा दिता है। कायनात दे लोगो तवज्जो करना ध्यान करना, नबी पाक दी फुफो जान आप मुखातब करके फरमा रहे, फुफो जान अपने आप नु जहन्नम दे अजाबां तो कबर दे अजाबां तो मैदाने माशर दियां सख्तियां तो डरा लो बचा लो, इस मामले दे अंदर मैं तुहाडे काम नहीं आ सकदा। फिर बाबा जी किवें कह देंदे ने साडा पल्ला पढ़ लो, नमाज पढ़न दी लोड़ कोई नहीं है, बीबी नू क्या छड़दा है, परदा करन दी लोड़ कोई नहीं, हुण नमाज़ां पढ़न दी लोड़ कोई नहीं, नेकियां करन दी लोड़ कोई नहीं। नबी पाक नालो वड्डी हस्ती पूरी कायनात दे अंदर, मेरे पैगंबर नालो उच्ची अजमत किसे दी, अल्लाह दी कसम मेरा ईमान है इस पूरी कायनात दे अंदर रब ने मेरे पैगंबर दा सानी पैदा ही कोई नहीं कीता। सारा जग मेरे महबूब दे कदमां दे थल्ले, सिर्फ परशां वाला रब मेरे पैगंबर तो ऊपर, लेकिन आखरत दे मामले दे अंदर नबी पाक ने अपनी फुफो नू फरमाया ला उगनी अन की मिनल्लाही शैया, अल्लाहु अकबर ला। अगली बात ते नाल भी कमाल है तो जो करना हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद, आवाज दी घुटन खत्म करो, हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम ने अपनी बेटी नूं बुला लिया, ध्यान करना तवज्जो करना, केड़ी बेटी, मेरे पैगंबर दी सज्जीदा फातिमा रदियल्लाहु ताला अनहा रहमत कायनात अलैहि सलातु वसलाम फरमांदे ने या फातिमा तबिंत मुहम्मदिन सलीनी मिमाली, ए मेरी बेटी फातिमा मेरे माल दिंदरो जो तेरा दिल कर दे ले ले, लेकिन बेटा आखरत के मामले के अंदर मैं तेरे काम नहीं आ सकता। लाउगनी अन की मिन अल्लाह की शैया, हाला सज्जीदा फातिमा की अजमत देवे, हजरत फातिमा का मुकाम देवे, मेरे पैगंबर ने फरमाया बे अन्ना फातिमा ता सज्जीदा तो निसा की अगले जन्ना, मेरी बेटी फातिमा जनती औरतों की सरदार है। कौन फातिमा? नबी पाक फरमाते ने अल फातिमा तुम बेजा तुम निन्नी व मन अजागा फकद अजानी, फातिमा मेरे जिगर दा टुकड़े, जिन्हें फातिमा नु दुख दिता उन्हें मैं मुहम्मद नु दुख दिता। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन फातिमा? अल्लाह की कसम सही हदीस पाक दे अंदर आंदे मेरे पैगंबर सलातो सलाम दी बेटी, मेरे पैगंबर नु मिलन वास्ते आंदियां, आप बेटी नु वेख करके फरमा कर दे मरहबा भी बनाती, मरहबा भी बनाती, मेरी बेटी जी आया नु, मेरी बेटी वेलकम, मेरी बेटी खुश आमदीद। आप बैठे होंदे ते उठ के बेटी दा इस्तकबाल करिया कर दे। नबी पाक अली सलातु वसलाम कायनात दे लोगो रहमत ते कायनात अली सलातु वसलाम बेटी दा उठ के इस्तकबाल करया कर दे, मत्था चुमया कर दे ते करीब बठा लिया कर दे। इत्थे इक पैगाम भी देना चाहना वा, बेटी पैदा हो जाए ते गुस्सा ना करया कर, बेटी पैदा हो जाए ते बीवी नूं तलाक ना दया कर, बेटी पैदा हो जाए ते बीवी नूं ताने ना दया कर। ऐ वेख लै मेरे पैगंबर दा तरीका, नबी पाक ने बेटी नाल मुहब्बत भी कीतियां ने ते नबी पाक ने बेटी दियां तरबियतां भी कीतियां ने। इन्हां नूं बुरा नहीं समझना, इन्हां दियां तरबियतां करनियां ने क्यों कादे वास्ते, ओए अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने, अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने, दियां ते परौणियां हुंदियां ने, अल्लाह दी लागे मत बंदियां ने, भैणा ते परौणियां फंदियां ने, एजाज़ ते इज्जत हुंदियां ने, दियां ते परौणियां फंदियां ने, मां नाल वफावां करी दियां ने, बाबा लई दुआवां कर दियां ने, मां नाल वफावां कर दियां ने, बाबा लई दुआवां कर दियां ने, मां बाप दी हिम्मत हुंदियां ने,
दिया ते परौड़िया गुंदिया ने अल्लाह दी रगमत हुंदिया ने दिया ते परौड़िया गुंदिया ने नाशिकी वकरणी तकदीरां दा बड़ा माण इनानू वीरां दा नाशिकी वकरणी तकदीरां दा बड़ा माण इनानू वीरां दा वीरां दी गैरत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने जब दी डोली बह के तुर जांदियां ने वेड़ा सुंजा कर जांदियां ने वेड़े दी रौनक हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने मेरे तुहाडे पीर मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने फरमाया जिस बंदे नूं अल्लाह ने दो बेटियां अता कीतियां ए बेटियां दी परवरिश करदा रहा तरबियत करदा रहा कयामत दा दिन होएगा अल्लाह सो खुश नसीब नूं जन्नत भी देगा ते जन्नत दे अंदर मेरा सातवीं अता करेगा। मेरे पैगंबर ने बेटी नाल प्यार भी कीता ते तरबियतां भी कीतियां। आप फरमाते ने बेटी फातिमा मेरे माल दे अंदरों जो लैणा चाहनी है लै ले जो तेरा दिल कर दे मेरे को मंग ले दुनिया दा माल लेकिन बेटा आखरत दे मामले दे अंदर मैं तेरे काम नहीं आ सकदा। ऐ वेखो नबी पाक ने पैगाम पुजा दिता अपने रिश्तेदारां तक इत्थे ही बस नहीं रहमत कायनात ने सलातो सलाम ने मजीद अपनी उम्मत नूं अगा फरमाया रहमत कायनात ने पैगाम दिता मेरे वल ध्यान करना जामे तिरमिज़ी दी रवायत है हज़रत बरा इब्ने आज़म रज़ी अल्लाहु तआला को बयान करदे ने मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो सलाम देने एक दिन जनादा पड़िया फरमांदे ने नबी पाक चलदियां चलदियां एक कबर दे किनारे ते आके बैठ गए रहमत कायनात दा सर मुबारक झुकया होया अचानक नबी पाक ने सर मुबारक उठाया ना वेखना कामो की कोट रफीक दया बासिया नबी पाक ने सलातो सलाम की कफीयत वेखना अड तू नबी पाक दमती हो करके कबर भुल गए अज नबी पाक दा मनन वाला हो के कब्रस्तान नूं भुल गया है अज तैनू आखरत भुल गई है अज तैनू मरना भुल गया है वेखना नबी पाक दी कफीयत ने आ गए सहाबी बयान करदे ने मेरे पैगंबर कबर दे किनारे ते बैठे ने इन्ने को रोए ने फबका गत्ता बलसरा नबी पाक ने रो रो करके अपने सामने जड़ी मट्टी है आंसुआं नाल गिली कर दित्ती है। हाला नबी पाक दी जात तों जिन्हां दे बारे कुरान कहंदा इन्ना फतखना लक फतखम मुबीना लियाग़फिरा लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिक व मा ताखर सोनिया तुहाडे जुम्मे जिन्ने इल्ज़ाम सन लोकां जिहड़ियां तुहाडे ते गल्लां कीतियां सन असां तुहानूं सारे इल्ज़ामां तों बरी कर दित्ता है। मेरे पैगंबर दी ज़ात गुनाहां तो पाक ज़ात मेरे पैगंबर दी ज़ात गुनाहां तो पाक ते मेरे पैगंबर दी मासूम ज़ात अल्लाह की कसम नबी पाक कबर दे किनारे ते बैठे ने ते रोंदे पए ने क्यों रोंदे पए ने उम्मत नूं नबी पाक पैगाम देना चाहते ने मेरे उम्मतियो ऐ कबरे दे अंदर कल्या जाना जे तन तनखा जाना जे इहदे अंदर किसे नाल नहीं जाना किसे भैण नाल नहीं जाना किसे भरा नाल नहीं जाना किसे बेटे नाल नहीं जाना किसे सज्जन यार नाल नहीं जाना कबरां दे अंदर जाने ते कलियां जाने तन तनखा जाने। नबी पाक नाले रोई जा रहे ने ते नाले फरमाई जा रहे ने मेरे से काबा इस कबर दियां तैयारियां कर लो कबर दियां तैयारियां कर लो अज तो 1450 साल पहले मेरे पैगंबर ने आगाह कर दिते नबी पाक ने बाखबर कर दिता है नबी पाक ने समझा दिते उमतिया तू क्यों बेखबर हो गए मेरे पैगंबर ने समझ
समझा दिता है तू क्यों बेसमझ हो गई है। 1400 साल पहले मेरे पैगंबर ने आगाह कर दिता है ते जिन्ना मने इस गल वेखना। मैं एक मिसाल पेश करना चाहना, रहमत कायनात हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम दे सहाबी हजरत उस्मान बिन अफान रज़ियल्लाहु तआला को मैं हदीस पाक दे अंदर पढ़े सीरत निगारा लिखिए हजरत उस्मान ने जिन्हां नूं तकरीबन मेरे पैगंबर ने अपनी जिंदगी दे अंदर 18 मरतबा जन्नत दीआं खुशखबरियां दित्तियां ने, शर्मो हया वाला उस्मान, तहज्जुद गुजार उस्मान, कुरान दा कारी उस्मान, अल्लाह की कसमे बड़ा वड्डा सकी उस्मान। लेकिन जदों उस्मान दे सामने कबर दा जिक्र कीता जांदे सैयदन उस्मान जारो केदार रोण लग जांदे ने। पुछण वाले पुछिया उस्मान तेरे सामने बाकी आखरत ते मराखल दा जिक्र कीता जांदा इतना नहीं रोंदा जितना कबर दा जिक्र सुन के रो पैने। हजरत उस्मान दियां सिसकियां बज गईयां, रो करके फरमांदे नो यारा मैं सवात ते कबर दा सुन के रोना, मैं नबी पाक दी जुबान विचों सुनया है कबर आखरत दियां मंजलां जिंदरों पहली मंजल है, जिहड़ा इत्थे कामयाब हो गया अगलियां मंजलां दे अंदर भी कामयाब हो गया, जिहड़ा कबर दे सवालां दे अंदर नाकाम हो गया आखरत दे बाकी सवालां ते मंजलां दे अंदर नाकाम हो गया। मेरे सुमान जारो के तार रोई जा रहे ने ते फरमाई जा रहे ने, मैं नबी पाक दी जुबान विचो सुनिए आप फरमा रहे सन कबर नालों वहशतनाक मंजर कोई नहीं। अल्लाहु अकबर अल्लाह, हट तू दुनिया दे अंदर अपने पांच मरले दे मकान दे अंदर जिद अंदर जनाब टाइल भी लगी हुए, जिद अंदर पत्थर भी लगिया हुए, जिद अंदर सोना बैड भी लगिया हुए, जिद अंदर LCD भी लगी हुए, तू अपने घर दे अंदर दो दिन कल्ला रवे ते तेनू घर दियां दीवारां वड वड के खांदियां ने। हालां रोशनी भी मौजूद है, दिल लगाण वास्ते तेरे हथ दे अंदर मोबाइल भी मौजूद है, तेरे कोले जनाब TV दी सहूलत भी मौजूद है, अखबार दी सहूलत भी मौजूद है, फिर भी दो दिन घर दे अंदर रहना पै जाए ते बाजार पै जाने, कबर दे अंदर जाने जिते बिस्तर भी कोई नहीं, जिते बैड भी कोई नहीं, जिते लैटन दे इंतजाम भी कोई नहीं, जिते हीटर ते AC दे इंतजाम भी कोई नहीं, कलियां जाने कबर दे अंदर तन तनगा जाने। अल्लाह की कसम जदों टुर जाने तेन लोग दफना के आ जाने, मुड़ के तेन भूल जाना है, चार दिन तेरे पुत्र याद करनगे, चार दिन तेरिया धियां याद करनगियां, चार दिन तेरे भरा याद करनगे, चार दिन तेरे सज्जन यार याद करनगे, फिर भूल जाणगे। तेरी कबर ते जाके किसी ने दुआ भी कोई नहीं करनी, क्यों भुल गए कबर नूं, क्यों भुल गए कबर नूं, आडा आडा डर जा कबर दियां तैयारियां कर ले, कबर आवाजां लगा करके करी उतों बाल लियावी दीवा ते मैं विच बड़ा हनेरा, मैं विच फरशी फराश न कोई ते फरश बनावी मेरा। अल्लाह दुनिया छड जाना ही कबर दे अंदर कलियां जाने, अगर नमाज़ा लेके जाएगा कुरान पाक दियां तिलावता लेके जाएगा, नवाफल लेके जाएगा, तहज्जुदा लेके जाएगा, इशराक लेके जाएगा, जन्नत दा बिस्तर मिल जाएगा, जन्नत दा लिबास मिल जाएगा, जन्नत दियां ठंडियां खावां मिल जाणगियां। जे दुनिया ते रह के गाफल टुर गया अल्लाह फरमा ने अलगा कुमुत
तकासुर हत्ता सुर तुमुल मकाबिर कल्ला सौतालमून सुन कल्ला सौतालमून कल्ला लौ तालमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जगीन सुम लतरवुन्नल यकीन अल्लाह अल्लाह जे गफलत के अंदर जिंदगी गुजार के गया ते कबर जखन्नम दा गड़ा बन जाएगी अज इन्हां पुत्रां दे पिछे लग के कबर भुला दित्ती अज इन्हां जदादां ते कोठियां दे पिछे लग के कबर नूं भुला दित्ती इन्हां तेरे नाल कोई नहीं जाना वे मिट्टियां दे थले जदों डेरा साडा होना किन्ने याद करना ते किन्ने सानू रोना है किन्ने सानू रोना है वे मिट्टियां दे थले जदों जिस दिन अकेले जखान वाल जावेंगो शराबिया ओ जानिया ओ जवारिया सूदी कारोबार करन वालिया तवज्जो कर जिस दिन अगले जखान वाल जावेंगा मीच लेंगा अखियां ते चिट्टा जोड़ा पावेंगा तेरे की से लग दे तेरे की से लग दे कोल ना खलोना है किन्ने याद करना ते किन्ने तैनू रोना है किन्ने तैनू रोना है ते सदा असां वी नी रहना सदा कबीराए खेंदियां असां वी नी रहना सदा कबीराए खेंदियां ओए मिट्टी दियां ढेरी भी सदा नहीं हो रहमदिया हाय कबरानी मिट्टिया सदा किन्ने ढोना है कबरानी मिट्टिया सदा किन्ने ढोना है किन्ने याद करना ते किन्ने सानू रोना है किन्ने सानू रोना है नबी बाकरी सलातु सलाम ने कबर दे मामले दे अंदर डरा दिता आइए तैयारी कीजिए कबर दी अगली बात समात फरमाना मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमानदार ने दसो किसी दुकान दे अंदर जाओ वो तो कोई चीज़ खरीदनी होए ते दुकानदार दस देवे ए जड़ी तुसी चीज़ खरीदन लगे जे तुहाडे वास्ते खतरनाक है खरीदोगे बोलो नहीं खरीदोगे प्लाट खरीदना है ना किसी टाउन वाल रुख करिए ते कोई चंगा साथी मशवरा दे दे इस जगह ते प्लाट ना लियो जगह ठीक नहीं उते प्लाट खरीदोगे हाय कबर वाले प्लाट दे बारे क्या तैयारी है क्या सोचिया है की फिक्र है उदे बारे की तड़प है तो जो करना मेरा मौजू सिर्फ कबर दा जिक्र हुंदा फिक्र हुंदी ते मैं बयान करदा लेकिन मैं जो बयान करना चाहना नबी पाक ने हर मामले दे आखरत दे मामले दे बारे आगाह कर दिता है तवज्जो करना हबीब अकबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो सलाम दे सहाबी हजरत समरा बयान कर देने सही बुखारी दी रवायत रहमत कायनात ने सलातो सलाम दा तरीका मुबारक ध्यान करना तवज्जो करना बड़ी कीमती गल समझान लगे आ मेरे पैगंबर दा तरीका मुबारक आप फजर दी नमाज पढ़ा करके सलाम फेर करके अपना चेहरा अनवर सहाबा वल कर दे आप फरमाया कर दे कौन है जिन्हों अज ख्वाब आया बयान करे सहाबा ख्वाब बयान करया कर दे आप तबीर फरमाया कर दे या नबी पाक अपना ख्वाब सहाबा नु बयान करया कर दे नबी पाक ने अज हस्बे रवायत हस्बे मामूल अपने सहाबा को पुछया फरमाते ने कौन है जिन्हें अज ख्वाब वेखिए अल्लाह कोई सहाबी नहीं बोलिया नबी पाक फरमाते ने मैं ख्वाब वेखिया
ख्वाब के अंदर मेरे को दो फरिश्ते आए, एक वादी के अंदर लै करके मैं चले गए। उत्थे मैं जी मंदिर वेख्या, बड़ा लंबा वाकया, बड़ी लंबी गदीस, लेकिन मैं अपने मौजूद मुतलक बयान करना चाहना। नबी पाक फरमाते ने मैं वेख्या कि एक बंदे इन जनाब इन करके फरिश्तियां पकड़े ते जनाब इन कायनात के लोग इन्होंने हाथ के अंदर लोहे दियां जनाब अग दियां कैंचियां ने जिन्हां दे नाल इस बंदे दियां वाछां नूं चीरिया जा रहा, रुखसारा नूं चीरिया जा रही है, होंटां तों लै के गुद्दी तक एक तरफों चीरिया जांदे, इधर उस तों जांदे दूसरी तरफों चीरिया जांदे, बार बार अमल दोहराया जा रही है। नबी पाक ने सलातो सलाम फरमांदे ने कौन बंदा जिन्हों सजावां मिलदियां पईआं ने, अजाब मिलदा पिया है। अल्लाह दे फरिश्ते कहणगे सुणे अगे चलो तुहानूं दसणे आ, मेरे पैगंबर अगे चले ना। नबी पाक फरमांदे ने मैं वेख्या कि एक बंदा इन करके सीधा लेटिया होए, इहदे सिर ते इक बंदा पत्थर लै करके खड़े, जोर नाल पत्थर इहदे सर दे अंदर मार दे, इहदा सर रेदा रेदा हो जांदा है। अल्लाह को अकबला दुरुस्त हो जांदा, फिर इस तरह करदा बार बार अमल दुराया डा रही है। मैं पूछिया कौन है तेनू किस जुर्म की सजा मिलती पई है, मैनू कहा गया सुने अगे चलो ना, अगे चले ना, एक खून की नहर है, इस नहर के दरम्यान दे अंदर एक बंदा खड़े, एक किनारे ते बंदा पत्थर लै करके खड़े, जिहड़ा नहर दे अंदर बंदा खड़ा है ये बाहर निकलने की कोशिश कर दे, किनारे वाला पत्थर मार दे ते जनाब दोबारा फिर नहर दे अंदर डिग जांदे, बार बार अमल दुराया जा रही है। मैं पूछिया कौन है इनू किस जुर्म की सजा मिलती पई है, मैनू कहा गया सुने अगे चलो ना, अगे चले ना, वेख्या एक तनूर नुमा गड़ाए, इहदे अंदर अग दे छोले निकलदे पए ने, इहदे अंदर नंगियां और ते नंगे मर्द नजर आ रहे ने, जिवें अग दे छोले बाहर आंदे ने बाहर आंदे ने, जिवें अग दे छोले नीचे जांदे ने दोबारा फिर जनाब गड़े दे अंदर चले जांदे ने। जदों इन्हां सारी सैर करा ली ना, मैं आखर ते पुछिया मैनूं दसो नो चार बंदे जिन्हां नूं सदावां मिलदियां पईआं सन, ओह कौण सन? ओह लोगो डर जो, मेरे पैगंबर ने पहले अज तो 1400 साल पहले डरा दिता है, अज तुसीं बेखौफ ते बेडर क्यों हो गया जे? नबी पाक ने खबरदार कर दिता है तुसी बेखबर क्यों हो गए हो, मेरे पैगंबर ने समझा दिता है तुसी क्यों बेसमझ हो गए हो। नबी पाक फरमांदे ने मैं पूछिया पहला बंदा जिनी जनाब ए रुखसारा नूं अग दियां कैंचियां नाल कटिया जा रहा सी, उहदा जुर्म की सी? मैनू दस्सिया गया सुनिया इहो बंदे जिहड़ा झूठ बोलिया करदा सी ते झूठ अगे फैलाया करदा सी, झूठ बोलिया करदा सी ते दा झूठ अगे फैला दिता जांदा सी, जिवें अज कल फेसबुक ते हो रहा है, हैं जिहदे नाल बंदे दी बणदी ना होए उहदे खिलाफ पोस्ट चढ़ा दिओ, अगले शेयर कीती जांदे ने, जिन्नी देर तक शेयर हुंदा रहेगा सदा वधदी जाएगी, अजाब वधदा जाएगा, इंज इहदियां वाछां नूं चीरिया जांदा रहेगा। झूठ बोलण वाला, झूठ नूं फैलाण वाला, अल्लाह को अकबर ला, अड साडे ना हाथ कंट्रोल दे अंदर, ना साडियां जुबानां कंट्रोल दे अंदर, बस फेसबुक ते को पोस्ट आई नहीं, दिल नूं चंगी लगी भावें झूठी है भावें सच्ची है शेयर कर दिती, ते कई एडे बदबख्त ने झूठियां हदीसां बड़ा बना के फेसबुक ते दिती जांदे ने। नबी पाक ने फरमाया मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन, जिहड़ा बंदा जान बुझ के मेरे ते झूठ बनदे उहदा टिकाणा जहन्नम है, ना शेयर करया करो, एवें बहुत बड़ा अजाब से डर जो रब को, दौरे हादर का बहुत वड्डा फितना सोशल मीडिया है, जिदे फवायद भी ने ते नुकसानात ज्यादा ने, हर किसी की इज्जत उछाली जा रही, जिहदा दिल कर दे अपनी मर्जी की पोस्ट बना करके जनाब फेसबुक ते चाड़ छड़ दे ना। मेरे बरादर कियामत वाले दिन दा अजाब बड़ा सख्त है, तवज्जो करना हबीबे करीया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक फरमांदे ने मैनूं दस्सिया गया ऐ जिहदियां वाजां चीरियां जा रहियां ने, जिहदे रुखसार अग दे नाल अग दी कैंची दे नाल चीरे जा रहे ने, कयामत तक इंजी उहनूं सदा मिलदी रहेगी। अल्लाह को अकबर ला, जदों तक कयामत बरपा नहीं हुंदी इहनूं इंजी सदावां मिलदियां रहणगियां, वजह की है? झूठ बोलना ते झूठ फैलाना। दूसरी बात, नबी पाक फरमांदे जिहड़ा बंदा सीधा लेटिया आया सी ते इक बंदा
पत्थर दे सिर दे अंदर मारिया सी। ए नबी पाक फरमांदे ने ओ बंदे जिन्हों अल्लाह ने कुरान दा इलम अता कीता, ए रात सौ के गुजार देंदा सी ते दिने कुरान ते अमल नहीं सी करिया करदा। बेअमल हाफिज़े कुरान, बेअमल आलमे दीन, बेअमल कुरान दा इलम रखण वाला, इनू सजावां मिलदियां रहणगियां ते ता कयामत मिलदियां रहणगियां। तीसरे नंबर ते नबी पाक फरमांदे ने जिहड़ा बंदा खून दी नहर दे अंदर मौजूद सी ते दूसरा बंदा उहदे चेहरे ते थप जनाब मारदा सी पत्थर ते वापस नहर दे अंदर डिग जांदा सी। ओह बंदे जिहड़ा सूदी कारोबार करिया करदा सी, सूदी लैण देण करन वाला, सूदी बारोगा कारोबार करन वाला, सूद खाण वाला, सूद खिलाण वाला, सूद लिखण वाला, सूद ते गवाही देण वाला, ये बड़े वड्डे बदबख्त ने। नबी पाक ने फरमाया लान रसूल अल्लाह आकिल रिबा व मुकिलकु व कातिबकु व शागिदैगी व कालकुम सवा। नबी पाक फरमांदे ने सूद खाण वाला, सूद खिलाण वाला, सूद लिखण वाला, सूद की गवाही देण वाला, ये चारे बंदे लानती ने ते चारे दे चारे गुनाह दे अंदर बराबर शरीक ने। इंज ना क्या कर चलिए बैंक मैनेजर मेरा दोस्त ते मैं तेरे कोल सूद तेन सूद तो ले करजा लैके दे देना ना। जिन्ना सूद देने वाले नु गुनाए, जिन्ना सूद लैण वाले नु गुनाए, जिन्ना सूद लिखण वाले नु गुनाए, उन्ना सूद की गरंटी देने वाले नु गुनाए, सूद का गवाह बन वाले नु गुनाए। कुरान कहता या अय्युह अल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वज़रू मा बकिया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन। ऐ ईमान वालो रब कोलो डर जो ते सूद छड़ दियो अगर तुसी मोमन हो। अगर तुसी इस काम तो बाज ना आए फिर अल्लाह ते उहदे रसूल नाल जंग करन वास्ते तैयार हो जाओ। ओ कोट रफीक काम की दिया बासिया कि दे अंदर हिम्मत रब नाल जंग कर लवे तुसा को के मदना। साढ़े माशरे के अंदर ते हर चौथा पंजवा बंदा सूदी कारोबार करता पे ते अल्लाह ताला ने उहदे नाल जंग क्यों नहीं की। रब की जंग ये नहीं कि अल्लाह आसमाना तो फरिश्तियां नूं तलवारां दे के भेज देवे, नहीं मैनू रब की कसमे जिहड़ा बंदा सूदी कारोबार कर दे अल्लाह उदी औलाद नूं दा गुस्ताख बना दिंदे, पुत्र उठ करके बाप दे चेहरे ते थप्पड़ मार दे ने। मैं वेखिया तुसा भी वेखे होने रब ने आसमाना तो फरिश्ते नहीं भेजने तलवारां दे के सूदियां नाल जंग करन वास्ते। रब ने घर दे अंदरों पुत्र पैदा कर देने जो उठ के थप्पड़ मारनगे। फाइलम तफालू फातनू बिहर बिमिन अल्लाह व रसूली बाद आ जो सूद तो अल्लाह तो जो करना। हबीब ग्रिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने फरमाया रहमत कायनात फरमाते ने चौथे बंदे ए नंगियां औरतां ते नंगे मर्द जड़े नजर आ रहे सन ए ओ लोग ने जिहड़े हलाल छड़ के हराम खाया करदे सन, यानी अपनी मनकूखा नूं छड़ के अपनी गलाल बीवी नूं छड़ के गैर औरतां नाल बदकारी करिया करदे, अपने जनाब खामद नूं छोड़ करके गैर मर्दां नाल बदकारी करन वालियां औरतां जहन्नम दे गड़े दे अंदर सड़दियां रहणगियां ते ता कयामत सड़दे रहणगे। आइए मेरे बरादर अल्लाह दा कुरान कह रहा तबारक लज़ी नज़ल फुरकान अला अब्दिगे लियकून लिलआलमीन नज़ीरा। मेरे पैगंबर ने आगाह कर दिता बातों ते बड़ियां सारियां, लेकिन दो और बातों बयान करके बात एक तत्ता वाल लैके जावा। तो जो करना गौर करना इधर वेखना सही मुस्लिम की रवायत हज़रत जाबर बयान करते ने समय तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युबासु कुल्लु अब्दिन अला मा माता लई। नबी पाक फरमाते ने हर बंदा उस हालत के अंदर उठाया जाएगा जिस हालत के
अंदर फोत होएगा, जिस हालत के अंदर मरेगा। अल्लाह को अकबल्ला, जिस हालत के अंदर मरने उस हालत के अंदर क्यामत उठाया जाने। शराब पींदा मर गया, शराब पींदा उठेगा। जिना करदा मर गया, जिना करदा उठेगा। जुवा खेलदा मर गया, जुवा खेलदा उठेगा। गाने सुनदा मर गया, गाने सुनदा उठेगा। मुजरा विंदा मर गया, मुजरा विंदा उठेगा। नबी पाक फरमाते ने जिस हालत के अंदर बंदा फौत होएगा, कयामत वाले दिन उस हालत के अंदर रब दी बारगाह के अंदर खड़ा होएगा। इधर मेरे वाल वेखना, आखिरी लम्हात ने जुमे दे ते मैं गल समझा के जाना चाहना वा। मैनू दसो किनू पता है कदों मौत आनी है? किसे नू पता? किसे नू नहीं पता। अगर पता हुंदा ते आ नारंग मंडी दे इलाके दे अंदर बस ना चलदी ते पांच जनाब लाशां इक्को घर दे अंदर ना जांदियां। अगर किसे नू पता हुंदा मेरी फलां जगह ते मौत आनी है, अल्लाह दी कसम एक घर दे अंदर पांच पांच लाशें ना आंदे। अगर पता हुंदा किस हालत दे अंदर मौत आनी है ते जवानी दियां मौतां ना आंदियां। इस वास्ते मेरे बरादर, हार उठण वाला कदम नेकी वाल उठाया कर, गुनाहां वाल ना उठाया कर। पता नहीं केड़े वेले ऐ जिंदगी दियां सावां टुट जानियां ने, ऐ जगान छड़ जाने। उस बंदे दी किस्मत दे क्या कहने जिन्हू मौत आए कुरान पढ़दियां आए, जिन्हू मौत आए तिलावत करदियां आए, जिन्हू मौत आए सजदे दी हालत दे अंदर आए, जिन्हू मौत आए इहराम दी हालत दे अंदर आए। अल्लाह को अकबला। सही बुखारी दी रवायत, मेरे पैगंबर सलातो सलाम दे नबी पाक दे सहाबी हज करन वास्ते गया है, मैदानी अरफात दे अंदर अपनी सवारी तो नीचे गिरिए, बहुत वाके हो गई है। मेरे पैगंबर फरमाते ने मेरे सहाबी नूं गुसल दे दियो, ऐ इहराम दा कफन बना दियो, एदा सिर नंगा रखो, एदे जनाब इहराम नूं खुशबू ला लगाओ। ऐ मेरा सहाबी कल कयामत वाले दिन उठेगा तेरी जुबान ते तलबिया होएगा, कहंदा ए गल बईक लबैक अल्लाहुम्मा लबैक। ओए कम की वाले आ, मर जाने जगान छड़ जाने। अल्लाह मौत नहीं ते साड़ी सुबाम तेंज दे जुमले जारी हो जान। लबैक लबैक अल्लाहुम्मा लबैक। मैनु याद आए गदर ते यजदानी शहीद रहमतुल्ला ले, मैं सुनिया एन करके हक दे अंदर कुरान है, कुरान पढ़ते पे ने, एक आयत नू बार बार पढ़ते पहने ते फरमांदे पहने। अल्लाह यजदानी दा दिल कर दे मैं कुरान पढ़दा वा ते मैनू मौत आ जाए। फिर रब ने कबूलियत अता कीती किला लक्ष्मण सिंह दे अंदर। अल्लाह दी कसम आखरी तकरीर सुनिए मेरे यजदानी दी, इन्ना को रज के कुरान पढ़िए। मेरा यजदानी जांदी वारी जड़ा कुरान पढ़ के गए, अल्लाह दी कसम जांदी वारी जड़ा काम करके गए, यजदानी कुरान दियां तिलावतां करके गया है। अल्लाह इत्थे मैं एक गल भी करना चाहना ना बदबख्तां नूं जड़े कहिंदे ने लफ्ज़े अहले हदीस मिटा देना खत्म कर देने। मेरे यजदानी ने लफ्ज़े अहले हदीस दा तारफ करवाण वास्ते 12 खंजर खाधे ने। मेरे यजदानी ने अहले हदीस लफ्ज़ दा तारफ करवाण वास्ते अपनिया छोटिया छोटिया बच्चिया यतीम करवाइया ने। अलामा एहसान लई जहीर शहीद ने अपने छोटे छोटे बच्चे यतीम करवाए ने। मेरे हाफिज अब्दुल्ला शेखुपुरी ने लफ्ज़े अहले हदीस दा तारफ करवाण वास्ते अपनी दाढ़ी दी कुर्बानी दित्ती है। मेरे शेखुल कुरान ने लफ्ज़े अहले हदीस दा तारफ करवाण वास्ते अपनियां लत्तां तड़वाइयां ने। याद रखिए जब तक पाकिस्तान दी धरती ते एक भी अहले हदीस जिंदे, लफ्ज़े अहले हदीस नूं कोई नहीं मिटा सकदा। अल्लाह ए लफ्ज़े अहले हदीस नूं मिटाण वाले खुद मिट गए, ए लफ्ज़ और चमक गया। जिथे एक अहले हदीस सी, अल्लाह दी कसम उत्ते हजारों अहले हदीस पैदा हो गए ने। कामों की दे अंदर मेरे यजदानी शहीद दे दौर दे अंदर 10 मस्जिदां सन, अज 60 मस्जिदां बन गईयां ने। ए लफ्ज़े अहले हदीस दी पहचान है। आइए
अहले हदीसों गैरतमंद बनो, जुर्रत पैदा करो, ऐसे लोगों का बाइकाट करो जेड़े मसल के अहले हदीस के बारे गद्दारी ते और तरह के सिर रखते ने। तो जो करना खार करना हबीब अकबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, आप फरमाते ने युबा सो कुल अबदिन अलामा मात अली, जिस हालत के अंदर बंदा फौत हुंदे उस हालत के अंदर, हाय हाय उस हालत के अंदर उठाया जाएगा। ए चीचा वतनी दे साडे शेखुल हदीस आप अब्दुल अकबर मुहम्मदी अजान पढ़ दे अल्लाह नु प्यारे हो गए, अल्लाह मैं कुर्बान जावा ते याद होएगा ना मरकी जमीयत अहले हदीस पंजाब दे नादमे आला मियां महमूद अब्बास रहमतुल्ला अलैह, अल्लाह जिथे तेरा बंदा लेटिए ओदी कबर ते करोड़ा रहमतां फरमा। एहराम दी हालत दे अंदर अल्लाह दी कसम अल्लाह नु प्यारे हो गए, मरते जाने काम की वाले आ दुआ करे अकर अल्लाह खात्मा बिल खैर फरमा दे, अल्लाह सजदे वाली मौत अता कर दे, अल्लाह नेकी वाली मौत अता कर दे। है ते गल अल्लाह दे पैगंबर हजरत यूसुफ तख्त मिस्र ते बह के भी कह गए, तवफ्फनी मुस्लिमम व अलहिकनी बिसालिगीन, अल्लाह सुनिया मौत ते इस्लाम ते आए ते आखरत दे अंदर ने एक लोगों मिला देख लोगों मिला दी, मेरा वक्त मैं इजाजत नहीं देता पाया, वरना बड़िया सारिया बातें मेरे जहन के अंदर, लेकिन आखिरी गल करके गल खत्म करना चाहना। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, बंदा जिस हालत दे अंदर फौत हुंदे उस हालत दे अंदर उठाया जांदे। जनाब सऊदी याद एक वाकया, एक बंदा इन्हें एक बंदे नूं उमरा कराया, अल्लाह अल्लाह ते शरत ते उमरा कराया, जेड़े बंदे नूं उमरा कीता कहिंदा मैनूं घरों लैके जाणा ते घर छड्ड के जाणे। अल्लाह हू अकबर अल्लाह मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद काफीजा गुल्ला उन्हां अपनी किताब सुनहरी याद दे अंदर एक वाक्य नकल किया, है बंदा उमरा करने वास्ते आया, है निकल के राम बने आए बैतुल्ला दे मताफ दे अंदर दाखिल होए, अल्लाह हू अकबर अल्लाह ते जिवें जिवें बैतुल्ला दे चक्कर लगांदा जांदा है उवें उवें दी दुनिया बदलदी जांदी है। अल्लाह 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 दी कसम ओ जगह ही ऐसी है जिथे बंदा जांदा गुनाहां दा भरे ते वापस आंदे गुनाहां तो पाक साफ हो करके आंदा है। अल्लाह ते दुआ कर, अल्लाह सोणिया जिन्नियां रुका आवटना ने गर मैन शरीफ फैम दी ज़ियारत दियां सारियां अल्लाह दूर फरमा देवे। अल्लाह दी कसम डेढ़ पौने दो साल हो चले ने, दिल बड़ा बेकरार है, दिल बड़ा परेशान है, अल्लाह जल्दी जल्दी उन्हां थावां ते लै दे। एक भाई बार बार मैनू कह रहा सी कारी साहब मक्के मदीने की अजमत जरूर शेर सुनाया जे, अल्लाह वालों गल आ गई है ते मैं गल कर देना चाहना। दुआ कर साले मेरी के मैं मौला दे घर जावां, दुआ घर साल है मेरी के मैं मौला दे घर जावां, ए दिल दिए तमन्नाए ए दिल दिए तमन्नाए, मैं गज का भी दाकारियां, दुआ घर साल गए मेरी के मैं मौला दे घर जावां, करा मैं तवाफी भाजी भज के पीवा जम जम राजी रज के, करा मैं तवाफी भाजी भज के करा मैं तवाफी भाजी भज के पीवा जम जम राजी रज के, ये दिल दिए तमन्नाए ए दिल दिए तमन्ना
सुनाए मैं इस नूं पूरा करियावां दुआ घर साल है मेरी सफा मरवा ते दौड़ा मैं मां जी हाजिरावां गुल सफा मरवा ते दौड़ा मैं मां जी हाजिरावां गुल नगायत बे करारी नल इधर जावां उधर ही जावां दुआ घर साल है मेरी के मैं मौला दे घर जावा उठावा कंकरी मुझ दलवा तो ते मारा जा शैतानानो या दुआ आमीन। अल्लाह दी कसम जुमे आले दिन ऐसी एक घड़ी होंदी है जिस घड़ी दे अंदर दुआ कीती जाए अल्लाह रद्द नहीं कर दे तेरा मुहब्बत नाल कह दियो आमीन। उठावा कैंकरी मुझ दलवा तो ते मारा जा शैतानानू है सुनते इबीराही मीए है सुनते इबीराही मीए मैं इसनू पूरा करियावा अल्लाह अल्लाह मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो सलाम ने फरमाया बंदा जिस हालत दे अंदर फौत हुंदे उस हालत दे अंदर उठाया जांदा मैं वाकया बयान करया बंदे ने बैतुल्लाह दा तवाफ कीता हल्ला उमरा मुकम्मल हो गया ते जेड़े बंदे ने उमरा करा कहंदा चल तैनू घर छड़ के आवा वादा जो कीता है कहंदा यार इजाजत देवे ते जांदी वारी दो रक्तां अदा कर लवां पता नहीं दोबारा जिंदगी दे अंदर ए मौका आएगा के नहीं पता नहीं दोबारा इस जिंदगी दे अंदर इतना जगह दियां ज़ियारतां होणगियां के नहीं अल्लाह को अकबर ते उमरा कराण वाला कहिंदा यार तू ते पहले आंदा नहीं से पिया हुण की गल है दिल लागे कहिंदा इत्थे जिहड़ा आ जांदे उहदा दिल लागी जांदा है अल्लाह वजह की है फाजा लाफी दा तम मिन नास अल्लाह अकबर ला तवज्जो करना ए जनाब कह लगे यार मैनू इजाजत दे दे मैं दो रक्त अदा कर लवे कहिंदा पढ़ ले इन्हें नमाज पढ़नी शुरू की थी कम उखी वाले आ मेरे पूरे जुमे दा नचोड़ इन्हां जुमलियां दे अंदर ए जनाब ने कयाम किया रुकू किया सजदे दे अंदर चला गया इधर सजदे अंदर सर रखिए उधरों पैगामे जला गए उधरों मौत दा सुने आ गए अल्लाह को अकबला सावां दी डोर टुट गई है अल्लाह की कसम है भी सादत दी बात है कि बंदा इस मरकद इस मस्जिद दियां सफां ते अपनी जिंदगी दियां सावां मुका देवे सजदे दी गालत दे अंदर है भी सादत दी बात है कि बंदा पाकिस्तान दी किसी भी मस्जिद दे अंदर सजदे दी गालत दे अंदर फौत हो जाए लेकिन उस बंदे दे कदरां दे क्या कहने जिदे कोल बैतुल्लाह दा तवाफ होए सर सजदे दे अंदर होए ते अल्लाह नूं प्यारा हो जाए अल्लाहुम अकबर अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम अल्लाह सानू इहराम दी गालत दे अंदर बैतुल्लाह दे मताब दी मौत अता फरमा अल्लाह अल्लाह असी और कुछ नहीं मंगते ताकि कयामत वाले तेरी बारगाह दे अंदर खड़े होइए ते कहंदे होइए लबैक अल्लाहुम्मा लबैक लबैक अल्लाह असी दुनिया ते रह के तेरा शरीक कोई नहीं बनाया अल्लाह लोगां सानू ताने दिते बड़िया बड़िया गल्लां कीतियां जिवें दुनिया ते रह के कहंदे रहे तेरा शरीक कोई नहीं अज कयामत वाले दिन भी कह रहे हैं लबैक अल्लाह इन्हें जनाब दी लाश उठाइए इहदे घर पहुंचाइए
एदी बीवी नू कहन लगे अल्लाह वालिए एक गल दसना मैं बड़ा खेरान हाँ तेरा खावंद कहिंदा सी मैं कोई डा नेक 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 नहीं लेकिन आखिर की वजह एदी मौत बड़ी अच्छी आई है एदा इख्तिताम बड़ा अच्छा है एदा खात्मा बड़ा अच्छा है काम की वाले अल्लाह की कसम दुआ करया कर गई बंदे सारी जिंदगी नमाजा पढ़ते रहते ने लेकिन जिंदगी दे आखिरी नमाज दे अंदर नमाज दे मुनकर बन जाते ने गई सारी जिंदगी कुरान पढ़ते रहते ने आखिरी जिंदगी दे नमाज दे अंदर कुरान दे मुनकर बन जाते ने अल्लाह खात्म बिल खैर फरमा दे ये बीवी नू तेरी बीवी नू कहन लगे अल्लाह वाली दस आखिर तेरे खावंद ने की केड़ी है दीदी वड्डा करके दा खात्मा बिल खैर हो गया इधर वेखना ध्यान करना ये कह लगी साढ़े गवान के अंदर एक बेवा औरत रही है वो छोटे छोटे यतीम बच्चे ने ते मेरा खावंद जो बारों घर के अंदर आंदा जेड़ा राशन अपने बच्चियां वास्ते लै करके आंदा वो को राशन उन्हें यतीमां वास्ते लै करके आंदा जिवें दा खाना मेरे बच्चे खाया कर दे उवें दा खाना वो यतीम खाया कर दे जिवें दा लिबास मेरे बच्चे पहनिया कर दे उवें दा लिबास वो यतीम पहनिया कर दे जिवें दे जूते मेरे बच्चे पहनिया कर दे उवें दे जूते वो यतीम पहनिया कर दे मेरा खावंद राशन वाला लफाफा लिया करके इस बेवा औरत दे दरवाजे ते रख दिंदा कहिंदा भैणे राशन उठा ले अपने बच्चियां नू खिला ले बीबी नाले राशन वाला लफाफा उठा लेंदी ते नाले अपने खतां नू उठा करके कहिंदी अल्लाह यो हसीनो खाब दी मका अल्लाह यो हसीनो खाब दी मका अल्लाह वाले तू मेरे यतीमा गरीबां दे सिर ते दस्ते शफकत रखिए जा अल्लाह तेरा खात्मा बिल खैर फरमा देवे नबी पाक ने फरमाया युबा सुकुल्लो अब दिन अलामा माता लई कामो की वाले आ मर जाने जान छड़ जाने नेकी करदा मर जाएगा ते कयामत वाले नेकी करदा उठेगा कुरान की ऐलान करे अल्लाह फरमांदे ने तबारकल्ला जी नज़ालल फुरकान अला अब्दी लियकून लिल आलमीन नज़ीर फरमाया बा बरकत उजात जिन्हें अपने पैगंबर ते फुरकान नाजल किया ताकि लोगों को डराया जा सके नबी पाक ने बाखबर कर दिता कबर के मामले के अंदर मैदान माशर के मामले के अंदर नबी पाक ने मौत के मामले के अंदर बाखबर कर दिता बातें बड़िया सारिया जहन्नम के मामले के अंदर नबी पाक ने डरा दिता आप फरमाते ने जड़ा बंदा जहन्नम विच जाएगा जहन्नम दा सब तो छोटे दर्जे दा जड़ा जहन्नमी होएगा जिन्हों सब तो हल्का अजाब होएगा उदे पैरां दे अंदर जहन्नम दी अग दी जुत्ती पहनाई जाएगी इंज दिमाग खोलेगा जिवें चूल्हे ते हांडी खोल दीए मेरे बरादर मेरे मोहतरम आइए डर जाइए रब कोलों पंज वक्त दे नमाजी बन जाइए तलावत दे आदि बन जाइए और नेकी वार रागब हो जाइए अल्लाह अमल करन दी तौफीक अता फरमाए आखिर दावा या अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।